एक चिड़िया की कहानी। एक बार एक छोटी चिड़िया थी जो हमेशा आसमान में ऊंचाई पर उड़ने का सपना देखती थी। उसे पता था कि यह आसान नहीं होगा क्योंकि उसके पंख छोटे और कमजोर थे। फिर भी उसने कभी हार नहीं मानी। वह हर दिन उड़ान भरने का अभ्यास करती रही, चाहे कितनी भी कठिनाइयां क्यों न आए। उसने अपने छोटे पंखों को और मजबूत बनाया और अंत में एक दिन वह उस ऊंचाई पर पहुंच गई जहां वह हमेशा से जाना चाहती थी। सीख: छोटे से सपने भी बड़ी ऊंचाइयों तक पहुंच सकते हैं। बस निरंतर प्रयास और कभी न हार मानने की भावना चाहिए।